अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब? उम्मीद है खैरियत से होंगे। मेरी दुआ है अल्लाह पाक आपकी, आपके बच्चों की सेहत, इज़्ज़त, ईमान में अपनी खैर व बरकत अता फरमाए, आमीन। और ये देखिए हफ्सा तैयार हो चुकी है और हफ्सा ने जो बनाया है अपना मॉडल वो लेके जा रही है। हफ्सा तो पहले चली जाएगी हमाद के साथ और मैं जाऊंगी थोड़ी देर बाद। तो ये देखिए अब मैं आ चुकी हूँ स्कूल। तो ये हो रहा है द सोशल बॉन्ड साइंस एग्ज़िबिशन। तो आप देखिए और बहुत ही ज़्यादा जो है ना इन बच्चों को हौसला अफजाई कीजिए कि इन बच्चों ने अपनी तरफ से पूरी बहुत अच्छी कोशिश की, बहुत अच्छी कोशिश की है। तो मैं तो फर्स्ट टाइम गई स्कूल में, मुझे बहुत ही ज़्यादा हैरत हुई कि बच्चे माशाल्लाह से इतना दिमाग लगाया बच्चों ने और बहुत छोटी छोटी डिटेल में देखें बच्चों ने अपने प्रोजेक्ट मुकम्मल किए हैं। तो चले आए एंजॉय करते हैं।
चलें जी, आपने देख ली वीडियो, तो बताएं आपको कैसा लगा ये पूरा प्रोजेक्ट जो बच्चों ने बनाया, और ये ज़रूर से बताइएगा कि किस बच्चे का प्रोजेक्ट आपको सबसे ज़्यादा पसंद आया। मैं आपको इंशाल्लाह अगली वीडियो में बताऊंगी कि मुझे कौन सा प्रोजेक्ट ज़्यादा अच्छा लगा। और हाँ, हफ्सा ने भी जो आतिशिशा का मॉडल बनाया वो भी आप बताइएगा कि कैसा बनाया और कितना पसंद आया। उसकी भी डिटेल मैं आपको इंशाल्लाह आगे दूंगी कि वो हफ्सा ने किस किस तरह से बनाया था। तो इंशाल्लाह आपको ये आज की वीडियो पसंद आई होगी। प्लीज़ वीडियो को फुल वॉच किया करें, लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें। मिलते हैं अगली वीडियो में, जब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।